आज की वीडियो का टॉपिक है कि आप किस तरह जो अपनी कंस्ट्रक्शन साइट के अंदर जब आपका प्लास्टर हो रहा हो तो आपने किस तरह क्वालिटी मेंटेन करनी है। इस टाइम जो है हमारी कंस्ट्रक्शन साइट के अंदर जो है इस टाइम प्लास्टर चल रहा है। आप देखेंगे जो है ये आप देखेंगे इस टाइम जो है ये प्लास्टर मेरा हो रहा है। तो इस टाइम ये देखेंगे विंडो है, ये डोर है। सबसे पहले आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जो आपके जितने भी इस टाइम ये विंडोज मिल जा रही है कि ये बीम का लेवल जा रहा है, लंटर लेवल, ये सारा लेवल आपने जो है सेम रखवाना है, एक ही आपका लेवल हो। और उसके बाद जो है ये आपकी विंडोज हैं, ये आप देखें थोड़ा सा आगे आ जाए, ये देखें कि ये आपने ये जो फर्स्ट सिल है इसका आपने लेवल करवाना है बिल्कुल गज के अंदर, ये आपका बिल्कुल लेवल में हो। और फिर इसकी जो है जितनी भी आपकी विंडोज़ हैं, सेकंड सिल है इसको आपने चेक करना है। ये देखें ये आपका बिल्कुल जो है लेवल में हो। और फिर इसकी जो टॉप सिल है ये देखें, इसको आपने देखना है कि ये आपका जो है बिल्कुल लेवल के अंदर हो। तो ये बाकी आप देखें इसको, ये जो साइड सिल है ये आपने जो है मुकम्मल इसको देखना है कि ये भी आपका लेवल में हो। और इसके अलावा आपका ये जो प्लास्टर आ रहा है ये आपने चेक करते रहना है साथ साथ गज के अंदर। ये देखें ये मेरा बिल्कुल इस टाइम गज में है। ये देखें आप इस तरह इसको जो है पूरे प्लास्टर को अगर आप इस तरह करवाएंगे तो आपकी ऑटोमेटिकली जो है कंस्ट्रक्शन साइट की क्वालिटी आपकी बिल्कुल अच्छी आएगी। यानी जिस तरह आपका जो है मेसन आपके जब लगे हो तो आप फ्रेश प्लास्टर हो तो उसका आपने जो है ये गज आपने चेक करते रहना है कि इसका गज बिल्कुल ठीक हो। ये देखें आप इस ये इस तरह जो है मेरे डोर के साथ प्लास्टर है, उसका जब आप ये फ्रेश है तो आपने इसको फ्रेश प्लास्टर को आपने चेक करना है। तो ये आपने इस तरह जो है ये आप इस चीज़ को ख्याल रखना चाहिए। और फिर उसके बाद ये स्टील मैश जो है इसको आप देख रहे हैं कि ये जो है स्टील मैश है। तो इसका यूज़ किस जगह पे आपने करना है, ये जो है आप देखते हैं कि बिल्डिंग के अंदर अक्सर क्रैक्स वगैरह आते हैं जहाँ पे आपका कॉलम बीम का जॉइंट, आपको पता है कि चुनाई जो ब्रिक है वो और मेंबर है और जो कॉलम के अंदर कंक्रीट यूज हो रही होती है वो और मेंबर है। इनका जब आप प्लास्टर कराते हैं ना तो अगर आप इसका जॉइंट प्रॉपर नहीं देंगे तो ये इसके अंदर जो है बाद में क्रैक्स आएंगे। तो ये इसके लिए जो है हम इस स्टील मैश का इस्तेमाल करते हैं। और उसके अलावा जो है इन जॉइंटों के अंदर आपने ये इस्तेमाल करना है। और उसके अलावा आपके जो ये इलेक्ट्रिकल के बोर्ड हो, ये सारे बोर्ड आपके जो है एक लेवल के अंदर आपने लेजर लेवल लगा देने हैं। ये सारे आप इलेक्ट्रिकल के जो बोर्ड है ये सारे एक लेवल के अंदर हो। और उसके अलावा ये मार्जिन जो है ये आप देख रहे हैं कि ये मेरा बोर्ड है, इसके अंदर मेरा जो है 15 mm का ये मार्जिन है। ये सारे बोर्ड के अंदर आपने 15 mm का जो है प्लस्तर के अंदर आपने जो है ये मार्जिन छुड़ाना है। और उसके अलावा जितने भी आपके ये पाइप आ रहे हो ये बिल्कुल अंदर हो। और ये आप देख रहे हैं कि हम जितने भी पाइप इस्तेमाल करते हैं ये आपने क्वालिटी वाले इस्तेमाल करते हैं, पॉपुलर ब्रांड के ये पाइप भी आपने इस्तेमाल करवाने। और ये जितने भी बॉक्सेस हैं ये भी आपके जो है ब्रांड के जो है बॉक्सेस होने चाहिए। और इस तरह अगर आप जो है अपनी कंस्ट्रक्शन साइट के अंदर प्लास्टर के दौरान इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो आपकी जो है कंस्ट्रक्शन साइट की क्वालिटी हमें आप बिल्कुल ज़बरदस्त होगा। अगर आपने कंस्ट्रक्शन करानी है तो आप जो है पिंडी इस्लामाबाद के अंदर किसी भी जगह अगर आप कंस्ट्रक्शन कराना चाहते हैं तो हमारे इस टाइम मल्टीपल कंस्ट्रक्शन साइट चल रही है। जिस साइट